हुजूर ने फरमाया जानवर सोना भी होना चाहिए और उसकी कीमत भी ज्यादा होनी चाहिए, बएतबारे कीमत भी ज्यादा हो, महंगा खरीद के लाए हों आप। क्यों? इसलिए कि देना उस रब की बारगाह में है जो बड़ी शानों वाला है। तो हम ना आहिस्ता आहिस्ता उन चीजों से पीछे हटते जा रहे हैं जो चीजें हमें अल्लाह के करीब करती हैं। हो जाता है कुछ चीजों से प्यार होना चाहिए, लेकिन जब उस चीज से बढ़कर रब से प्यार हो, उसके महबूब से प्यार हो, तो फिर वो चीजें कोई अहमियत नहीं रखती।